ବର୍ତ୍ତमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना पुणी वर्षार भिजिब ओडिशा आसुची ट्रिपल लघुचाप तेज गोटे नुहे आसुची तीनोटी लघुचाप गोटे नहीं पारे बात्या रूप एमती किसी भय बढ़ुचे सेपटे कमुची तापमात्रा बढ़ुची शीत जानिबा डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांगसाथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करसी तो पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजे रखतांतो तेबे गोटे लो प्रेशर 14 तारिख रे अन्यटी 17 एवं 19 तारिख रे हेबार संभावना अछि बात्या मंथा प्रभाव में बर्तमान पूर्व केन्द्रीय और तत्सलग्न उत्तर पूर्व बंगोपसागर एक घूर्णिबलय सक्रिय रही जहाँ आज राति सुधा दक्षिण पूर्व बंगोपसागर पहुंचब सेपटे टाइफोन कालामेघेर जहाँ फिलिपाइन्स प्रभावित कर तार अवशिष्टांश बंगोपसागर अंडमान सागर अंचल को अग्रसर हो घूर्णिबलय आज दक्षिण पूर्व और तत्सलग्न पूर्व केन्द्रीय बंगोपसागर लीन हे जहाँ प्रभाव में 14 तारिख में दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना अच्छी अन्यटी 17 तारिख में तेज लघुचाप प्रभाव राज्य में वर्षा हो कहुच्छे अन्यपटे 19 तारिख आड़क आउ एक लघुचाप संभावना रही है घूर्णिबलय प्रभाव में दक्षिण अंडमान में लो प्रेशर नहीं पूर्वानुमान कर पाणीपाग विभाग तेज यह लघुचाप उपर नजर रही सेपटे राज्य को फेरुची शीत थराउची शीत राज्य में शीतर लहरी दारिंगबाड़ी में तापमात्रा 7.5 डिग्री ओडिशा रे शीतर लहरी आरंभ होती हठात राज्यर विभिन्न अंचल में शीत पड़ा आरंभ कर सारा राज्य में तापमात्रा यथेष्ट ह्रास पाई 21 स्थान तापमात्रा 15 डिग्री तले रही कंधमाल जिलार दारिंगबाड़ी में सर्वनिम्न तापमात्रा 8.5 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड कर पछकू जी उदयगिरी में तापमात्रा 8.7 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड कर तेज आगामी 3 दिन पर्यंत शीत लहरी जारी रहिबो भारतीय पाणीपाग विभाग आईएमडी अनुसार राज्यर अनेक स्थान में रातिर तापमात्रा स्वाभाविक ठारू 3 ରୁ 6 डिग्री कम रही आगामी 3 दिन पर्यंत शीत लहरी जारी रहाद्वारा सामान्य आश्वस्ति मिले आशा कर तापमात्रा 3 ରୁ 4 डिग्री वृद्धि पाइबार संभावना रही तेज गत मंगलवार विलंबित राति राज्य सारा शुष्क उत्तर पश्चिम पवन बहिबा फल तापमात्रा ह्रास पाई शीत लहरी परिस्थिति में कौन विशेष परिवर्तन न आसी पाग सुखला रही आशा कर फुलबाणी में सर्वनिम्न तापमात्रा 10 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड कर राउरकेलार तापमात्रा 10.5 डिग्री सेल्सियस झारसुगुड़ा 10.6 डिग्री सेल्सियस और संबलपुर चिपिलेमा 10.9 डिग्री सेल्सियस रही अपरपक्षे सर्वनिम्न तापमात्रा मध्य सुंदरगढ़ किरई में 11.3 डिग्री सेल्सियस केन्दुझर में 12.4 डिग्री सेल्सियस अनुगुड़ में 12.6 डिग्री सेल्सियस और कोरापुट में 13.2 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड कर भुवनेश्वर कटक तापमात्रा 3 ରୁ 4 डिग्री कमिला तेज झारसुगुड़ार तापमात्रा स्वाभाविक ठारू 6 डिग्री सेल्सियस कम रही सेपरि अनुगुड़ रातिर तापमात्रा स्वाभाविक ठारू 5.2 डिग्री सेल्सियस कम रही भुवनेश्वर कटक और टिटलागढ़ में स्वाभाविक ठारू 3 ରୁ 4 डिग्री सेल्सियस कम थिबा रेकर्ड कर सेपटे 17 तारिख में लघुचाप संभावना आसंता 17 तारिख में लघुचाप सृष्टि होवार संभावना रही संभाव्य लघुचाप दक्षिण बंगोपसागर सृष्टि होवार पूर्वानुमान कर एने पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग यार प्रभाव में आंध्रप्रदेश तमिलनाडु पुडुचेरी और केरल में वर्षा हो पारे तेज ओडिशा पर यार प्रभाव रही कहुच्छे।